बी इक्वस टू -3 होगा और सी इक्वस टू 5 होगा। तो स्टूडेंट जैसा कि मैंने कहा था पहले हम डी निकालेंगे, तो डी इक्वस टू क्या होता है b² - 4ac। तो स्टूडेंट्स b इक्वस टू, तो b की वैल्यू मेरी 3 है, 3 का स्क्वायर -4, p की वैल्यू स्टूडेंट्स 2 और c की वैल्यू है 5। तो स्टूडेंट्स इसको हम सॉल्व करेंगे, तो 3 3 ज़ा 9, -4 2 ज़ा 8, 40 एंड सॉल्व करेंगे तो स्टूडेंट्स में आएगा 31। इट मीन्स मेरा स्टूडेंट जो डी है वो लेस देन 0 है, डी मेरा लेस देन 0 है। अगर मेरा डी लेस देन 0 है तो स्टूडेंट्स मैंने बताया था इफ डी लेस देन 0 देन